अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद लुकमान, तो आप देखने में टेक्निकल लुकमान। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं वही टॉयनी का जो है ना अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आपने इस वीडियो को लास्ट से अंत तक लाजमी देखना है। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर न्यू आने वाले मेंबर्स को वेलकम, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं हुआ सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ वाले बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दिए। तो फ्रेंड्स, आज मैं जो है ना इस जो है ना अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ये आप लोग खुद देख सकते हैं, ये और वही टॉयनी है। और ये आप लोग इसकी जो है ना ये देख सकते हैं, और 464 में, ठीक है। तो फ्रेंड्स, और ये भी देख सकते हैं आप लोग, ये सब कुछ जो है ना पीटी से तस्दीक शुदा है। तो फ्रेंड्स, मैं अभी जो है ना इसको जो है ना ओपन करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोगों के सामने ही, तो इसको जो है ना एक साइड पे रख लेते हैं। तो ये है मोबाइल हमारा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने लिया है, आज न्यू लिया है, तो मैंने सोचा इसको भी अनबॉक्सिंग कर दूँ। तो फ्रेंड्स, इसको जो है ना मैं ओपन करने वाला हूँ। तो इसको जो है ना हम फ़िलहाल जो है ना एक साइड पे रखते हैं। हमारी जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं पहले आपको बता देता हूँ। और ये जो है ना मैंने आज लिया है आपका, ठीक है। तो मैंने इसको अभी ओपन किया, क्योंकि आप लोगों को पता है कि चेक करना पड़ता है। तो ये इसकी जो है ना आप लोग देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो दूसरी बात ये रही, तो फ्रेंड्स, तो एक ये हो गया, इसको जो है ना एक साइड पे रखता हूँ। और ये होगी कापी, जो है ना ये आप लोग देख सकते हैं, वारंटी कार्ड है। और ये है इसका जो है ना चार्जर। इसमें जो है ना हैंड फ्री नहीं होती है, इसकी जो है ना कंपनी की तरफ से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्जर है, और बहुत ही ज़बरदस्त है और एकदम मस्त है। तो फ्रेंड्स, इसको भी देखते हैं। और ये इसकी जो है ना लीड है, ये इसको भी देख सकते हैं, बिल्कुल ज़बरदस्त लीड है। और हम इसको जो है ना अभी एक साइड पे करते हैं। जो हमारी अभी इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं, हम जो है ना इसको भी एक साइड पे कर लेते हैं, और इसको भी एक साइड पे रखते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, हम अगर इसके मॉडल की बात करें, तो इसका नाम है वाई ट्वेंटी, और जो है ना 43 है। तो इसके कैमरे पे बात की, इसकी जो फ्रंट कैमरा है 8 MP, और इसका जो है ना रेयर कैमरा है वो है 13 MP, +2 MP +2 MP, ठीक है। और अगर हम इसकी बैटरी की बात की जाए, तो फ्रेंड्स, तो ये आप लोग देख सकते हैं, वैसे भी ये हर मोबाइल के साथ होता है, जो 5000 mAh। तो आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त है और कमाल का मोबाइल है। और इसकी जो डिसमिशन है, और डिसमिशन, और 164.4176 बस, ठीक है। तो फ्रेंड, इसको छोड़ें। इसकी जो स्क्रीन है, स्क्रीन जो है ना 16.55 सेंटीमीटर है। और ये बहुत ही ज़बरदस्त मोबाइल है। हमारी जो चीज़ें हैं क्लियर हो चुकी हैं, आप लोगों को बता दिए। और दूसरी बात, इस मोबाइल को अगर आप चलाएं, तो इसकी जो स्क्रीन है बहुत ही ज़बरदस्त है, इसका टच और बहुत ही कमाल का है। और इसके जो है ना फिंगरप्रिंट है, और ये इस साइड पे है, ठीक है, इस साइड पे है। अगर हम इसको जो है ना ओपन करते हैं, और इसकी जो है ना स्क्रीन बहुत ही ज़बरदस्त है, ये आप लोग खुद ही देख सकते हैं, ये आप लोग कैमरे के अंदर, ठीक है फ्रेंड्स। और मैं इसको जो है ना ओपन करके भी दिखाता हूँ, और इसकी सेटिंग भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, इसकी सेटिंग के फंक्शन कैसे हैं, ये देख सकते हैं। और ये इसकी सेटिंग है। तो ये इसके और फंक्शन है, इस मोबाइल के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त फंक्शन है, जो कि मुझे बहुत पसंद आया। और ये 464 में है, ठीक है। और इसको अगर बात की गई, इसके सेटिंग में चले जाएं, बहुत ही ज़बरदस्त सेटिंग है यार, बहुत ही कमाल की है। ये ओप्पो से भी बेस्ट है, लेकिन ओप्पो भी कमाल का है, लेकिन ये मोबाइल मुझे बहुत अच्छा लगा। तो फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसको जो है ना अगर बैक करते हैं, जो इसका फिंगरप्रिंट है, दोबारा आपको बता दूं, जिसका जो फिंगरप्रिंट है इधर है। और इस मोबाइल के साथ चार्जर नहीं, हैंड फ्री नहीं होती, वो आप लोगों को एक अलहदा से बाई करना पड़ेगा। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स, आप लोगों को आज की ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अल्लाह हाफ़िज़, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।